तो हेलो गाइस, मेरा नाम है आरव और मैं आपके लिए कुछ एक और न्यू वीडियो लेके आ गया हूँ। और हमारे वीडियो का टॉपिक है सम यूनिक जीके क्वेश्चन अबाउट एनिमल, फिश एंड बर्ड। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, विच एनिमल कैन सी इट्स बैक विदाउट टर्निंग इट्स नेक? जिराफ, फ्रॉग, सैलामेंडर, आउल। आपका टाइमर स्टार्ट होता है अब। हमारा आंसर है डी, आउल। नेक्स्ट क्वेश्चन, विच इज द फिश दैट हैज 3 हार्ट्स? कटल फिश, कैट फिश, पिराना, गोल्डन फिश। अगर टाइमर स्टार्ट होता है अब। हमारा आंसर है ए, कटल फिश। नेक्स्ट क्वेश्चन, विच ऑफ दिस हैज ब्लू ब्लड? ऑक्टोपस, स्क्विड, बोथ ए एंड बी एंड कॉकरोच। आपका टाइमर स्टार्ट होता है अब। And the answer is E, both A and B. Next question, which among this is a bird that eats stones? Kiwi, emu, ostrich, parrot. आपका टाइमर स्टार्ट होता है अब। And the answer is B, emu. Next question, marine mammals use dash to find their way through the water? Touch, smell, sight, sound. आपका टाइमर स्टार्ट होता है अब। And the answer is D, sound. Next question, which of these has the longest lifespan? Man, fin whale, cat, both A and B. आपका टाइमर स्टार्ट होता है अब। And the answer is B, fin whale. हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of this has no blood respires? Hydra, fish, ant, fly. आपका टाइमर स्टार्ट होता है अब। And the answer is A, Hydra. हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one of these is the longest living insect? Mayfly, butterfly, cricket, क्वीन टर्माइट। आपका टाइमर स्टार्ट होता है अब। एंड द आंसर इज डी, क्वीन टर्माइट। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाउ मेनी सेल्स आर देयर इन अ हेन्स एग? 2, 4, 1, 6। अगर टाइमर स्टार्ट होता है अब। And the answer is C, 1. Next question, which is the smallest fish in the world? Piranha, minnow, goldfish, dwarf pygmy goby. आपका टाइमर स्टार्ट होता है अब। हमारा आंसर है C, goldfish. Guys, thanks for watching this video. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो एक लाइक कर दीजिएगा, जिससे मैं इस तरह के और अच्छे वीडियो ला सकूं। और मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय बाय।